घर पे रह के बोर हो गई थी तो सोचा थोड़ा घूम कर आ जाते हैं। मुझे लगता है कि हर सफर मंजिल के लिए नहीं होता है, कुछ सफर सुकून के लिए भी होता है। तो चलिए स्टार्टिंग मंदिर से करते हैं। दिल के किनारे ख्वाबों के नीचे है खोया खोया अपना जहां। मैं लापता भूले से फसाने हैं ज़मीं से बेगाने हैं देखो हुए हम तो हवा।